दोस्तों रेलवे एनटीपीसी परीक्षा दोस्तों ऑफिशियल एग्जाम डेट आ चुकी है, आज ही आई है फिलहाल में। तो रेलवे एनटीपीसी और ग्रुप डी तो आरआरबी एनटीपीसी सीबीटी 1 का एग्जाम का डेट कब होगा और आरआरबी ग्रुप डी का एग्जाम डेट कब होगा, इस वीडियो में हम पूरा जानेंगे। इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए। दोस्तों अगर आप रेलवे एनटीपीसी, ग्रुप डी, लोको पायलट, जूनियर इंजीनियर या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ना, तो आपके लिए ये एल बुक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपके लिए हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में लाया हुआ है। इसमें आपको 4000 से भी ज़्यादा क्वेश्चन आंसर मिल जाएंगे, जिसमें आपको ऑनलाइन के क्वेश्चन आंसर मिलेंगे, साथ ही साथ एमसीक्यू मिलेंगे, और जितने भी सॉल्यूशन दिए गए हैं ना, वो सब के सब ट्रिक के साथ दिए गए हैं, सो दैट आप एग्जाम में कम टाइम में अच्छे नंबर स्कोर कर पाए। उसके बाद आपको यहाँ पे फ्री मॉक टेस्ट दिया जाता है, जिससे आप परख सकते हैं कि आप कितनी तैयारी किए हैं। साथ ही साथ रेलवे के सारे एग्जाम के क्वेश्चन के प्रीवियस ईयर के पेपर जो है आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। इस बुक की कीमत सिर्फ और सिर्फ 35 रुपये है। अगर आप नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है बुक खरीदने का, उससे खरीदेंगे तो आपको 35 रुपये मिल जाएगा। ये बुक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बुक मैंने ही पढ़ी हुई है, बुक बहुत ही अच्छी है, बुक आप जरूर खरीद लें। अगर आपको बुक खरीदना है तो नीचे दिया हुआ डिस्क्रिप्शन, उसमें किताब खरीदने का लिंक दे दिया गया है, तो उस लिंक से आप जरूर खरीद लें, आपको सिर्फ 35 रुपये में ये किताब मिल जाएगी। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। लास्ट में आपको कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी दूंगा, जिससे आपको एनटीपीसी और ग्रुप डी जिसने भी फॉर्म भरा है उसको 10 नंबर एक्स्ट्रा मिलेगा। तो क्या है वो तरीका, चलिए इस वीडियो में जानेंगे। तो बहुत ही बड़ी न्यूज़ है यहाँ पे कि रेलवे एनटीपीसी और ग्रुप डी की एग्जाम डेट अनाउंस हो चुकी है। सबसे पहले इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस वीडियो को लाइक कर दें। साथ ही साथ जितने भी आपके भाई बहन एनटीपीसी और ग्रुप डी के फॉर्म भरे हैं, फॉर्म फिलअप किए हैं, उनको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा शेयर कर दें। अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे, स्टडी ग्रुप पे शेयर कर दें, फेसबुक पे शेयर कर दें, इंस्टाग्राम पे शेयर कर दें, ताकि सबको जो है पता चल पाए कि एग्ज़ाम डेट आ चुकी है। तो ऑफिशियल नोटिस देखने से पहले एक पेपर का कटिंग देख लेते हैं, जहाँ पे ये पब्लिश किया गया था। यहाँ पे देख सकते हैं, रेलवे में 1.5 लाख पदों पर भर्ती के लिए परीक्षाएं चुनावों के बाद। तो यहाँ पे साफ साफ लिखा होगा कि एग्जाम जो होगा चुनाव के बाद होगा, यानी मई मास में नहीं होगा, मई महीने में एग्जाम नहीं होगा, मई के बाद जो है चुनाव के बाद जो एग्जाम होगा। तो यहाँ पे क्या रहा है, यहाँ पे देखिए कि पूरी हो चुकी है आवेदन प्रक्रिया, मतलब जो है जितने भी फॉर्म फिलअप करने थे आप लोगों ने कर लिया है, जो फी देना था फी दे दिया है। प्रथम चरण में होगी सीबीटी। तो सीबीटी 1 की परीक्षा कब होगी, इस वीडियो में हम पूरा जानेंगे। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर आपको एनटीपीसी और किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी है तो नीचे दिया हुआ हमारा व्हाट्सअप नंबर, आप वहाँ पे हमें कांटेक्ट करें और आपको जो है ग्रुप में ऐड कर दिया जाता है। साथ ही साथ आपको ढेर सारे मटेरियल्स और नोट दिए जाते हैं, ताकि आप अच्छे नंबर स्कोर कर पाए अपने एग्जाम में। तो जरूर हमसे जुड़े। तो ये आप देख सकते हैं, ये है ग्रुप डी की, ये ग्रुप डी की ऑफिशियल नोटिस है, रेलवे बोर्ड की तरफ से ऑफिशियल नोटिस है। यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ कि एग्जाम कब है आपका। देखिए प्रकाशन की तिथि, मतलब ये जो वैकेंसी कब प्रकाशित की गई थी, तो 23 फरवरी की गई थी। आवेदनों के ऑनलाइन पंजीकरण का प्रारंभ 12 मार्च से हुआ था 5 बजे से, और जो पंजीकरण समापन हुआ था वो कब हुआ था, 12 अप्रैल को हुआ था। उसके बाद माध्यम से आवेदन शुल्क से भुगतान अंतिम तिथि कब किया गया था, यहाँ पे दिख गया है। फिर ऑनलाइन किया गया था यहाँ पे। उसके बाद एसबीआई चलन, ये सब है। लास्ट में आप देखिए कंप्यूटर आधारित परीक्षा, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी 1, ये जो है सितंबर से अक्टूबर में होगी। तो सितंबर से अक्टूबर में, तो जिनका ग्रुप डी का एग्जाम है, ये ग्रुप डी का है, तो उनको अभी थोड़ा टाइम है। सितंबर में उनको अभी पढ़ने का बहुत अच्छा मौका मिल गया है। तो अभी मई चल रहा है, तो सितंबर से अक्टूबर में आपकी परीक्षा जो है प्रारंभ की जाएगी। तो जिनका भी अभी ग्रुप डी में जिनका फॉर्म भरा हुआ है, वो लोग जरूर अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दें, उनको थोड़ा टाइम मिल रहा है। अब बात करते हैं एनटीपीसी की। देखिए तो एनटीपीसी के यहाँ पे देख सकते हैं ऑफिशियल नोटिस यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसका जो आवेदन किया गया था 28 फरवरी, ऐसा ही किया गया था। और यहाँ पे फर्स्ट स्टेज कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी, और यहाँ पे देख लीजिए कौन सा एनटीपीसी 2019 है। तो यहाँ पे कब होगा एग्जाम, तो टेंटेटिवली शेड्यूल्ड बिटवीन जून टू सितंबर, यानी ये मई महीना चल रहा है, मई के बाद ही अगले महीने में आपका जो है जून में एग्जाम हो जाएगा। तो एनटीपीसी का फॉर्म जिसने भरा है वो जल्द से जल्द पढ़ाई स्टार्ट कर दे, क्योंकि उनके पास बहुत ही समय कम है। तो जून से लेकर सितंबर के बीच में ये एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। तो जिन लोगों ने अभी तक पढ़ाई नहीं किया, पढ़ाई स्टार्ट कर दें और जोरदार पढ़ाई स्टार्ट कर दें, अभी से ही तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। अब देखिए मैं आपको यहाँ बता देता हूँ कि अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर जुड़ते हैं तो आपको ढेर सारा मटेरियल मिल जाएगा। साथ ही साथ 10 नंबर की जो मैं बात कर रहा हूँ एक्स्ट्रा मार्क्स की,
तो मैं आपको बता दूं कि इससे पहले एसएससी जीडी का एग्जाम कंडक्ट कराया गया था और यह कंडक्ट कराया था टीसीएस कंपनी ने, टाटा कंसल्टेंसी सर्विस ने। और एसएससी जीडी के पहले 2018 का जो रेलवे ग्रुप डी हुआ था वो भी कराया था टीसीएस कंपनी ने। तो मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ कि जब टीसीएस जब कोई रेलवे का एग्जाम कंडक्ट कराती है, जैसे रेलवे ग्रुप डी का कराई थी पिछले ईयर 2018 में, तो उसका बहुत सारा क्वेश्चन जो है, बहुत हद तक क्वेश्चन जो है रिपीट किया गया था एसएससी जीडी के, जो कि फिलहाल में 2019 में हुआ था। तो ग्रुप डी का क्वेश्चन पेपर रिपीट किया गया था एसएससी जीडी में। अब जो है एसएससी जीडी में जो जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो रिपीट किया जा सकता है आपके एनटीपीसी में और ग्रुप डी के 2019 में जो ग्रुप डी होने वाला उसमें। तो ये बताने का मकसद ये था कि आप अगर एसएससी जीडी अगर अच्छे से कंप्लीट कर लेते हैं रिवीजन के तौर पे, तो एनटीपीसी और ग्रुप डी जो 2019 में होने वाला है, इसमें से कम मैं बोल रहा हूँ 10 नंबर कम से कम, लेकिन 20 से 25 नंबर जो है आपके कॉमन पड़ जाएंगे यहाँ पे। एकदम 10 नंबर पक्के यहाँ से कॉमन पड़ जाएंगे। कब? जब आप एसएससी जीडी के सारे ऑफिशियल जो क्वेश्चन पेपर है वो, अगर आपको उसको सॉल्व करना है, अगर आपको एसएससी जीडी का ऑफिशियल पेपर चाहिए तो नीचे दिया हुआ व्हाट्सएप नंबर, आपको पूरा का पूरा एसएससी जीडी के सारे शिफ्टों के एग्जाम के साथ ही साथ एनटीपीसी के पिछले ईयर के क्वेश्चन जो है एकदम ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर आपको दे दिए जाएंगे, वो भी सॉल्यूशन के साथ। तो ये था बहुत ही इंपॉर्टेंट डिटेल। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें, साथ ही साथ वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, क्योंकि आपके दोस्त भी वेट कर रहे थे एग्जाम डेट कब आएगी और उनको पता चल सके कि एग्जाम डेट आ चुकी है एनटीपीसी और ग्रुप डी की, तो वो पढ़ाई में ध्यान में लगा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो।